ये बरमसिया ब्रिज है और आज से इसका जो मरम्मत का कार्य चल रहा है, देख रहे हैं। यहाँ से लेकर के संभावित तिथि तक 20-12 तक इसका कार्य चलेगा। स्थिति थोड़ी सी दयनीय हो गई थी, जिसके कारण इस तरह का कार्य सुचारू रूप से प्रारंभ किया गया है। जीवन न्यूज़ 24 के साथ संवाददाता राजीव मुखर्जी, धनबाद।